In a city where dreams have been forgotten, the once lively streets echo with silence, leaving only the memories of imagination unfulfilled. But something magical stirs among the young hearts as they gather in a sunlit park, sharing whispers of worlds yet to be explored. As the children bring color back to their surroundings, the city begins to awaken from its slumber with each stroke of paint breathing life into forgotten dreams. An elderly woman watches this transformation unfold, her heart swelling with memories of her own adventures, feeling inspired to share her stories once more. United by a renewed sense of purpose, the neighbors come together, igniting a wave of creativity that sweeps through the streets. That night, the city transforms into a wonderland as families celebrate with joy, their hearts full of dreams and possibilities once again. In the heart of the park, a young artist pours their soul onto a canvas, each color representing a dream reborn. Meanwhile, children dance through fields of blooming flowers, their laughter resonating, symbolizing the newfound freedom that comes from embracing boundless imagination. Once upon a time, in a boundless sky full of twinkling stars, there lived a little star who felt dim compared to her dazzling companions, yearning to discover her own brilliance. One night, as she watched the other stars sparkle with joy, the little star sighed, wondering if she would ever shine that brightly, feeling alone in her journey of self-discovery. With her heart full of doubt, but a flicker of hope, she sought the wisdom of the moon, who told her that every star has its own unique glow, just waiting to be revealed. Taking the moon's words to heart, the little star began to focus on her own glow, feeling a surge of confidence that ignited her very essence, transforming her doubts into determination. As she embraced her unique shine, the little star realized that her light was not only beautiful, but also important, adding a special touch to the celestial symphony around her. No longer feeling alone, the little star joined her fellow stars in their celestial dance, embracing the joy of friendship and the beauty of believing in her own light. यह एक प्यार की कहानी है जिसमें एक तोता और एक कुत्ता है। तोता अपने पंख फड़फड़ाते हुए हंसने की आवाज की नकल करता है, जबकि कुत्ता उसे ध्यान से सुनता है। तोता और कुत्ता एक साथ बैठकर सूर्यास्त को निहारते हुए खुश नजर आते हैं। कुत्ता तोते के पीछे बाग में खेल रहा है, दोनों अपनी मस्ती में लीन हैं। तोता कुत्ते के सिर पर बैठा है, दोनों एक साथ एक खूबसूरत दिन का आनंद ले रहे हैं। कुत्ता और तोता एक बड़े पेड़ के नीचे एक दूसरे को प्यार से गले लगा रहे हैं। तोता और कुत्ता एक साथ स्वादिष्ट खाना बांटते हुए खुश दिखाई दे रहे हैं। कुत्ता घास में खेल रहा है, जबकि तोता आसमान में उड़ रहा है। दोनों अपनी बेफिक्र पलों का आनंद ले रहे हैं। कुत्ता और तोता एक पहाड़ी के किनारे खड़े हैं, एक दूसरे की संगति में गहरी खुशी का अनुभव करते हुए। तोता कुत्ते को एक हरे भरे जंगल में रास्ते पर ले जा रहा है, दोनों खुश और उत्साहित हैं। कुत्ता और तोता एक बड़े ओक के पेड़ के नीचे पिकनिक की चादर पर आराम कर रहे हैं। तोता एक शाखा पर बैठा हुआ खुशी से गा रहा है, जबकि कुत्ता उसके साथ भौंक रहा है। कुत्ता और तोता एक छोटे तालाब में खेल रहे हैं, पानी की छींटे उड़ाते हुए। एक पेंगुइन और एक पोलर भालू, जो एक दूसरे के विपरीत ध्रुवों से हैं, सबसे अच्छे दोस्त बन जाते हैं। एक दिन पेंगुइन ने बर्फ के एक पहाड़ी पर मजेदार स्लाइडिंग करना शुरू किया, जबकि पोलर भालू उसके हंसने का आनंद ले रहा था। उन्होंने एक बर्फ के तैरते टुकड़े पर बैठकर एक साथ मछली खाई और एक दूसरे पर पानी छिड़ककर खेलना शुरू कर दिया। उन्होंने एक बर्फ के किले का निर्माण किया, जिसमें रंगीन बर्फ के झंडों के साथ सजाया गया था, जो सूर्यास्त के खूबसूरत दृश्य के सामने खड़ा था। वे एक बर्फ के कंबल के नीचे एक साथ बैठे थे, उत्तरी रोशनी को आसमान में नाचते हुए देखते हुए। उन्होंने बर्फीले परिदृश्य में एक साहसिक यात्रा शुरू की, जहां पेंगुइन खुशी के साथ पोलर भालू की पीठ पर सवार था। सूर्यास्त के समय उन्होंने एक दूसरे को गले लगाया और क्षितिज पर सोने की किरणों के साथ बर्फ पर अपनी दोस्ती का जश्न मनाया। वे एक मानचित्र को देखकर अपनी अगली साहसिक यात्रा की योजना बना रहे थे। उनकी आंखों में उत्साह झलक रहा था। वे एक नई यात्रा पर निकले, जहां पोलर भालू रास्ता दिखा रहा था और पेंगुइन हंसते हुए उसके पीछे चल रहा था। जब एक उल्लू ने चूहे से दोस्ती की। एक घने जंगल में उल्लू अपनी बुद्धिमत्ता के लिए जाना जाता था और चूहा अपनी चंचलता के लिए। एक दिन चूहा उल्लू के पास गया और उससे दोस्ती करने की इच्छा व्यक्त की। उल्लू ने अपने पंख फैलाए और चूहे का स्वागत किया। उल्लू ने चूहे को तारे दिखाना शुरू किया और चूहा समझने लगा कि आसमान में कितनी खूबसूरत चीजें हैं। दोनों एक साथ समय बिताने लगे और दोस्ती की मिठास का अनुभव करने लगे।
चूहा उल्लू के लिए जामुन इकट्ठा करने में मदद कर रहा था और उल्लू उसकी मेहनत को देखकर खुश था। दोनों ने एक दूसरे से मजेदार किस्से सुनाए और रात की शांति में हंसते रहे। सूरज अस्त होते ही उल्लू और चूहा एक पहाड़ी पर बैठ गए और उन्होंने मिलकर अद्भुत सूरज ढलते हुए देखा। ये उनके बीच की गहरी दोस्ती का प्रतीक बन गया। उल्लू ने चूहे को उड़ने का अनुभव करने के लिए अपने साथ ले जाने का निर्णय लिया। चूहा खुशी से उल्लू के साथ खेला और उनकी दोस्ती और भी गहरी होती गई। चिड़ियाघर में एक उल्लू और एक बिल्ली के बीच की दुश्मनी की कहानी शुरू होती है। उल्लू अपने पंख फैलाकर रात के आसमान में उड़ रहा है, जबकि बिल्ली जमीन पर छिपकर अपने शिकार का इंतजार कर रही है। उल्लू अपनी बुद्धिमानी भरी नजरों से बिल्ली को देखता है, जबकि बिल्ली उसे चुनौती देते हुए ऊपर तक देख रही है। उल्लू अपने क्षेत्र की रक्षा करते हुए जोर से हूंट कर रहा है, जबकि बिल्ली अपने पैरों पर खड़ी होकर अपने स्थान की सुरक्षा कर रही है। चांदनी रात के नीचे उल्लू और बिल्ली एक दूसरे की आंखों में देखते हुए तनावपूर्ण टकराव में खड़े हैं। उल्लू अपनी भव्य उड़ान के साथ बिल्ली को डराने की कोशिश कर रहा है, जबकि बिल्ली एक पास की बाड़ पर कूदकर सुरक्षित दूरी से चुनौती देने के लिए तैयार है। बिल्ली चतुराई से अपनी अगली चाल की योजना बना रही है, जबकि उल्लू अपने चारों ओर को ध्यान से देख रहा है। बिल्ली साहसिकता से ऊपर की ओर कूद रही है, जबकि उल्लू अपनी चतुराई के साथ उसकी हमले से बचने के लिए तैयार है। बिल्ली अपनी साहसिक कूद के बाद गर्व से जमीन पर उतरती है, जबकि उल्लू उसकी चतुराई देखकर आश्चर्यचकित है।